लाहौर दादातर पार्क के सामने परिंदों की एक मार्केट मौजूद है जिसमें हजारों परिंदे, बिल्लियां और कुत्ते मौजूद थे। रात को एलडीए वाले आते हैं, दुकानदार कहते हैं कि हमें कुछ देर की मोहलत दे दी जाए ताकि हम अपने जानवर निकाल सकें, लेकिन एलडीए ने बगैर कुछ सुने पूरी की पूरी मार्केट गिरा दी। 15-20 लाख रुपए का सही हो गया। तो मैं रात को आया, मैंने कहा यार अंकल घंटे का टाइम दे दो, आधे घंटे का दे दो, हम सामान तो निकाल ले। मेरी दुकान में पिंजरे थे, परिंदे थे, बिल्लियां थी, अभी भी इधर बिल्लियां बड़ी होगी मरी। अब सवाल यहाँ पर यह है कि उन मासूम जानवरों का क्या कसूर था। आपको पता है बिल्ली की बदमाश पे जाती है। 350 से 400 बिल्लियां जो है ना इसमें दफन हो चुकी हैं। झूठ की जमीन पर फरेब इसके अंदर बताया जा रहा है सैकड़ों की तादाद के अंदर बिल्लियां और हजारों की तादाद के अंदर परिंदे मौजूद थे। इसमें है ये कुदरत का या खता तुम्हारी है, जो भी है सबब तो है पर सजा हमारी है।